हेलो फ्रेंड, मैं हूं राकेश कुमार। आप देख रहे हैं चैनल टेक्निकल ऑटोमोबाइल 009। मेरी वीडियो को लाइक करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। ये जो हमारे पास गाड़ी है, ये बलिनो गाड़ी है। तो इस गाड़ी में इशू ये आ रहा है कि जैसे हम क्लच को प्रेस करते हैं तो इसके अंदर से गियर वाली साइड से नॉइस आती है। तो आपको दिखाते हैं कैसी नॉइस आती है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो ये देखिए, जैसे ही हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे तो हमें इसमें से नॉइस आएगी। तो अभी हम गाड़ी का क्लच को प्रेस करेंगे। तो ये देखिए, गाड़ी का हमने क्लच प्रेस किया। तो ये देखिए, अभी हमने गाड़ी का क्लच प्रेस कर दिया। तो अभी मैं आपको उसकी नॉइस सुनाता हूँ जो हमें आ रही है। तो आप सुन पा रहे हैं कि जो किच किच की साउंड आ रही है वो इसके क्लच न पाने पर हमें ये साउंड ऑब्जर्व हो रही है। तो हम इसको डायग्नोस करेंगे अगर ये साउंड किस चीज़ की है। तो हमने ऑब्ज़र्व किया जो इसकी साउंड आ रही है वो हमें क्लच रिलीज़ बेयरिंग की साउंड लग रही है। तो अभी इसके लिए हम गियरबॉक्स को खोलेंगे। तो ये देखिए, हम गियरबॉक्स की फिटिंग को खोल रहे हैं। तो जो जो बोल्ट लगे होते हैं वो हम खोलेंगे, प्रॉपर इस गियर को बाहर निकालेंगे और दिखाएंगे आपको क्लच बेयरिंग खोलने के बाद। तो ये देखिए, अभी हम गियरबॉक्स को खोल रहे हैं। तो फाइनली अभी हमने गियरबॉक्स को निकाल लिया बाहर। तो आप देख पा रहे होंगे जो इसका क्लच रिलीज बेयरिंग है। तो ये देखिए कितना इसमें रस्ट आई हुई है। तो अभी हम इसको रोटेट करके देख रहे हैं तो ये हमें नॉइस आ रही है क्लच रिलीज के बेयरिंग के अंदर। तो फाइनली जो इसका क्लच रिलीज बेयरिंग है वो ख़राब है, तो उसको हम रिप्लेस करेंगे। तो ये जो क्लच रिलीज बेयरिंग है, यहाँ से जिस जगह से मूव करता है स्टेनर के ऊपर, तो वो जगह भी काफ़ी जाम है। तो उसके लिए हम इस क्लच रिलीज बेयरिंग को बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद इसका जो सरफेस है जहाँ पे क्लच बेयरिंग आगे पीछे होता है, उस क्लच बेयरिंग के सरफेस को अच्छी तरह से रेगमार से हम साफ़ करेंगे। तो मैं आपको दिखाता हूँ इसका सरफेस। तो ये देखिए, हमने न्यू बेयरिंग ले लिया है। ये हमारा क्लच रिलीज बेयरिंग न्यू। तो इसका हम फिट करके बताएंगे। तो उससे पहले हम इस बेयरिंग को, जो पुराना बेयरिंग है, तो अभी हम जो पुराना क्लच रिलीज बेयरिंग है उसको हम बाहर निकालेंगे। तो इस तरह से आपने इसको बाहर निकाल लेना है। तो ये देखिए, मैं इसका सरफेस को आपको बताता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे आप देख रहे होंगे रिंकल बने हुए हैं। तो इसी वजह से ये जो जब भी आगे पीछे मूव करता था हमारा क्लच रिलीज बेयरिंग, तो वो प्रेशर प्लेट के साथ टच रहता था। इसी वजह से इसके अंदर से किच किच की नॉइस आती थी। तो ये देखिए इसका सरफेस। तो इसको अच्छी तरह से अभी हम क्लीन करें। तो ये देखिए, हमने रेगमार ले लिया। रेगमार को इस तरह से हमने ले लेना। तो इसको अच्छी तरह से हम क्लीन करेंगे। जो भी इसके ऊपर कार्बन है उसको हम साफ़ करेंगे। तो जो कार्बन डिपॉजिट हुई है उसको अपने अच्छी तरह से क्लीन कर लेना है। तो इस तरह से आपने रेगमार की मदद से इसको क्लीन कर लेना है। तो ये देखिए, अभी हम इसको साफ़ कर रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे। तो इस तरह से आपने भी इसको क्लीन कर लेना है न्यू क्लच रिलीज बेयरिंग डालने से पहले। तो ये देखिए, इसकी सरफेस आपको मैं दोबारा से दिखाऊंगा क्लीन होने के बाद। तो ये देखिए, हमने सारा क्लीन कर लिया। तो अभी हम इसके ऊपर कपड़े से अच्छी तरह से साफ़ करेंगे। तो उसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ी सी ग्रीस अप्लाई करेंगे। तो ये देखिए, अभी हमने ग्रीस ले लिया। तो इसको अप्लाई करेंगे जहाँ पे हमारा क्लच रिलीज बेयरिंग चलता है। तो इस तरह से आपने भी क्लच रिलीज बेयरिंग जहाँ पे मूव करता है वहाँ पे ग्रीस लगा लेनी है। तो जिसका जो क्लच फॉर्क है उसके अंदर भी आपने ग्रीस अप्लाई करनी है, ताकि हमारा जो क्लच रिलीज बेयरिंग है वो अच्छी तरह से मूव कर से स्मूथली वर्क कर सके। तो इस तरह से आपने दोनों जो बुश हैं, आगे और ऊपर वाला बुश और नीचे वाला बुश, उसके और ऊपर आपने ग्रीस को अप्लाई कर लेना है इस तरह से। तो ये देखिए, हमने ग्रीस को अप्लाई किया। तो उसके बाद हम इसके जो शिफ्टर है उसको ऊपर नीचे मूव करेंगे, ताकि हमारा जो शिफ्टर है बिल्कुल फ्रीली घूम सके और हमारा जो क्लच है रिलीज बेयरिंग एकदम स्मूथ वर्क करे और हमारा जो क्लच है वो अच्छी तरह से वर्क करे और स्मूथ क्लच हमारा प्रेस हो। तो उसमें बिल्कुल भी जर्किंग ना आए, तो हमारी गाड़ी एकदम से स्मूथ चले।
अगर ये टाइट होगा तो आपको जब भी क्लच आप छोड़ेंगे तो उस पर जर्किंग आएगी और वाइब्रेशन आ सकती है। इसी वजह से आपने इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेना और ग्रीस लगाने के बाद इस तरह से आपने क्लच रिलीज़ बेयरिंग को फिट कर लेना है। तो ये देखिए अभी हम न्यू क्लच रिलीज़ बेयरिंग को डाल रहे हैं, आप देख पा रहे होंगे। तो इस तरह से आपने भी क्लच रिलीज़ बेयरिंग को डाल लेना। तो उसके बाद हम इस गियर बॉक्स को दोबारा असेंबल करेंगे गाड़ी के ऊपर। तो अभी हम दोबारा से इसकी फ़िटिंग करेंगे। तो अभी हमने क्लच रिलीज़ बेयरिंग तो अभी हमने जो फिटिंग खोली थी उसको हम दोबारा से फिट करेंगे। अभी हम गियर बॉक्स करेंगे गाड़ी के ऊपर फिट। तो ये देखिए हमने न्यू बेयरिंग को डाला, तो ये देखिए एकदम से स्मूथ वर्क कर रहा है हमारा क्लच रिलीज़ बेयरिंग। तो अभी हम गाड़ी के ऊपर गियर को लगाएंगे। तो इस तरह से जो हमने फिटिंग खोली थी वो दोबारा से हम रीफिटिंग करेंगे, जो बोल्ट हमने खोले है। तो अभी हम गियर बॉक्स को असेंबल करेंगे, पूरा कंप्लीट करेंगे, उसके बाद आपको दिखा। तो फाइनली अभी हमने सारी फिटिंग कर ली है गाड़ी की। तो अभी हम आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाएंगे और देखेंगे इसकी प्रॉब्लम हमारी रिजॉल्व हुई या नहीं। तो ये देखिए प्रॉपर हमने फिटिंग कर ली है गाड़ी की। तो अभी हम गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाते हैं आपको। तो अभी हमने जो क्लच रिलीज़ बेयरिंग को रिप्लेस किया, तो जो हमारी क्लच प्रेस करने पर हमारी नॉइस आ रही थी वो हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई। तो हमने क्लच रिलीज़ बेयरिंग को रिप्लेस करने से। तो अगर वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। थैंक यू।